सबसे वायरल वीडियो भाभी नमस्ते। नमस्ते। हट साला, नमस्ते सलाम बाद में करना, पहले काट दो भाभी को। ये लीजिए भाभी जी कार्ड। रुको जरा, देखो आगे क्या होता है। क्या बात है। अभी आगे देखना, बहुत मजा आ गया। लास्ट देखो इसके बाद में भाभी रुको तुम लोग को बताते हैं। अब देखो भाई क्या होता है, बहुत मजा आएगा। लास्ट में साला चुपचाप यहाँ से निकल लो, ने बहुत भयंकर पिटाई होने वाली है। और अभी तो रुको, साला कौन हमारे बीवी को परेशान किया है रे? टोपी वाला। साला तुम मरो यहीं, हम जा रहे हैं। अब आगे देखो क्या होता है, बहुत मजा आएगा भाई। हाँ दीदी को लाइक करो यार, इसके दीदी को लेकर भाग गया कार।